हाय दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आप लोग का स्वागत है। मैं जा रहा हूँ MI6 से में मोबाइल में चार्जिंग पिन चेंज करने के लिए। देखिए मैं कैसा करता हूँ, आप लोग भी कर सकते हो देख करके वीडियो। दोस्तों इसको अच्छे से सोल्डिंग करना। सोल्डिंग कर लेगा तो फिर बाद में लूज नहीं होता है, अच्छे से फिटिंग हो जाता है। अभी देखो मैं सीसी पिन फिट कर दिया है। अब जाकर सोल्डरिंग करने के लिए, ये सोल्डरिंग छोटी मशीन से होती है, बड़ी मशीन से नहीं होता है। इसमें थोड़ा पेस्ट लगा देंगे तो अच्छा रहेगा, वापस में टच नहीं होता है। बहुत ध्यान से करना दोस्तों, इसमें आपस में टच नहीं होना। आपस में टच हुआ तो चार्जिंग नहीं होता, मोबाइल शॉर्ट हो जाता है। इसके लिए बहुत ध्यान से देखना। मेरा चार्जिंग पॉइंट लग के रेडी हो गया। अब इसका वोल्टेज चेक करता हूँ, वोल्टेज कितना दे रहा है। हमको 4 पॉइंट वोल्टेज आना चाहिए, 4.5। अभी मैं मोबाइल में कनेक्ट करता हूँ, देखता हूँ चार्जिंग होता है कि नहीं। टच कनेक्टर है, ये चार्जिंग कनेक्टर है, मेन कनेक्टर ये है। ये नेटवर्क एंटीना है, इसको फिटिंग करना। ये फिट नहीं करते हैं, गलती से बंद हो जाता है, फिट नहीं होता तो नेटवर्क नहीं आता है। इसको याद से इसको फिक्स करना। अभी मैं चार्जिंग डालेगा, चार्जिंग हो रहा है कि नहीं चेक करना। देखिए दोस्तों चार्जिंग हो रहा है, यहाँ देखिए शो कर रहा है, यहाँ देखिए शो कर रहा है।